आगुरी जितेबाला एकुटिया थी किसी भी करेनि हजबैंड जदि कुआडे बाहर को पलांती तो मुझे एमतिया पखाड़ पोड़ापोड़ी एमतिया सिजा दरा खाई समय बितई दूसरी कहीं जेहेतु मुझे एकुटिया थी तो बेसी किसी करने इच्छा है सब स्त्री लोक मानकर यहाँ लक्षण कहीं घरे जदि पुरुष लोक ना कौन सी जिनस बनवाक इच्छा हुए लोक मैंने कहते स्त्री लोक मैंने कौटी बेसी खाती किंतु बेसी खाती से जना पड़े कहीं जितेबाला घरे कहीं नहांती सेतिक बड़ कथार जानीदेवे जे किए बेसी खाए कि कम खाए सबु स्त्री लोक कथा मुझे कहीपरि मो कथा मुझे आ प्राय माँ मानक भी देखी जे घरे जदि बापा मैंने कुआडे जाता जहाँ तो आज करदे भी चलीज सेमती आज गोटे कथा मोर मन को आसूँ सांग मैंने मुझे एकुटिया नी से बेसी जिनस कि भी बनाएनि एमती पोड़ापोड़ी ता संगे सिजा सिझी पखाड़ खाई मोर दिन बीती जाए कहीं जेहेतु एकुटिया थी एबे किंतु हजबैंड गला पर भी दुईटी पिला छोट पिला माने अच्छी आउ तो सेमिति कले चलबनी कहीं जेहेतु छोट पिला माने अच्छी तांकर मध्य खाया पियार बेल यहाँ आजिकल आमे सीना इना छोट अच्छी बोलिक आमे खाया दौचे माने से माने इच्छा कर मामा किसी बनई दे आमे खाइबू बोलिक जितेबाला से बड़ हो आमे खाया करके रखिथा से कहे मामा आज आमे बाहर खाई आसीचु एटा ही जीवन कहीं आज से कहते काली आमे रखि से खाया पाखे टाइम नमती होकर मोर आज चाटी बनला कहीं जेहेतु पिला माने नथिले कौन खाया किसी इच्छा हे ता बापा तो नहांती तो से भाविली जाऊँगी आज टिके चाट बनई नेबी पिला मानक तो फरमाइश घड़ी के घड़ी चेंज हुए जेहेतु छोट अच्छा किसी न जानी कहते मामा आज एटा खाइबू मामा आज सेटा खाइबू तो जिते बड़ हो कौन कौन ना बाहर बुली जानी थे पकेट्रे पैसा थी तो खाइबा इच्छा नथिबो बाहर सांगसाथी हेबे ता संगे खाईदेबे आउ कौन घर कथा मन पड़ो ना मामा मान कथा मन पड़ो ना मामा मुझको कह जे आउ किसी बनईबी बोलिक सेमती बाहर खाई आसवे माँ मैंने किसी बनई रखिथे आ समय न मामा आज मुझे बाहर खाई आसी यही जीवन में एमती सब ही चलिए आज सीना देखुना छोट अच्छे बोलिक आग्रह सहित केते सुंदर भाव बस काली जिते बड़ हो तो से माँ अनेक बसी पिला माने खाई आसपरी समय तो दिने दिने सब चेंज हो समय एमती थी ना सब छोट हो आपण मानक मोर जदि वीडियोटी भल लगे वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे चटपटा दरकार तो संध्या किछि ना किछि मांगिबे तो पूर्वरु ही मु आलू सिजेकी बनै देतिली तो एबे तो खाया को मजा आसीगला ना आ गोटे वीडियो बनैबा पई तो रहुची जय जगन्नाथ रखुची बाय।